इस वीडियो में दी हुई जानकारी केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। दिस वीडियो इज ओनली एंड ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस। सब्सक्राइब करें मेडिसिन जानकारी को सबसे पहले मेडिसिन से जुड़ी जानकारी के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेडिसिन जानकारी के चैनल में आपका स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करने वाले सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री के बारे में। सॉल्विंग कफ सिरप का क्या है, कब इसको यूज किया जाता है, कितने दिन यूज किया जाता है, यूज करने से आपको क्या बेनिफिट हो सकते हैं, यूज करने से आपको क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसके अंदर क्या इंग्रीडियंट्स या मॉलिक्यूल्स या कंपोजिशन लगे और ये किस प्रकार काम करता है, उसका डोज से डोसेंस कितना होना चाहिए, इसका डोज आप किसी दिन मिस कर जाए तो अगले दिन इसका डोज किस तरह से ले सकते हैं, और इस सिरप का इस्तेमाल स्किन को नहीं करना चाहिए, और ये सिरप का इस्तेमाल करते समय क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए, और ये सिरप का इस्तेमाल ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के इलाज में दिए जाने वाले सिरप से इतना यूजफुल क्यों है। तो सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री के बारे में संपूर्ण जानकारी के वीडियो के अंत तक बने रहिए। चैनल पे वीडियो पे पहली बार विजिट किए यहाँ पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। शुरू करते हैं सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री, जो कि हमारे पास 60 ml का बॉटल है, जिसकी एमआरपी की बात करें इसकी एमआरपी 67 यानी कि 67 रुपये के करीब इसकी एमआरपी है। सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री को इप्का लेबोरेटरी लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक नामसेंस कंपनी है और बहुत सारे एलोपैथिक मेडिसिन भी बनाती है। सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री के अंदर इंग्रीडियंट्स या मॉलिक्यूल्स के कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर इंग्रीडियंट्स हैं डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड्स प्लस क्लोरमफेनामिड्स मिलेट सिरप इसके अंदर डाले गए हैं। सॉल्विंग कफ सिरप शुगर फ्री के अंदर इंग्रीडियंट्स जो इसके पावर रेजिस्टेंस की बात करें तो इसके अंदर जो क्लोरमफेनामिड मिलेट्स है वो 2 mg प्लस डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड्स 10 mg इसके अंदर डाले गए हैं। सॉल्विंग सिरप्स के यूज के बारे में बात करें, इसका इस्तेमाल सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ के इलाज के लिए ये सिरप्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये गले में जलन, छींक या नाक बहने के कारण होने वाली खांसी से अस्थायी राहत प्रदान करता है। सॉल्विंग कफ सिरप का इस्तेमाल ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी के इलाज के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि सूखी खांसी जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है। ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है, इससे परेशानी होती है। आमतौर पर ये गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है या जुकाम, फ्लू और एलर्जी और गले में इरिटेट के कारण हो सकता है। सॉल्विंग कफ सिरप सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। ये दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे कि आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देता है। सॉल्विंग कफ सिरप्स शुगर फ्री सूखी खांसी को दूर करने में मदद करता है। सॉल्विंग कफ सिरप्स का डोज से डोसेंस की बात करें तो इसका डोज से डोसेंस आपकी एज और वेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी एज कितनी है, वेट कितना है, और इसका डोज से डोसेंस आफ्टर मील रहता है, यानी कि ये सिरप्स को खाना खाने के बाद दिया जाता है। और इस सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। अगर आप इसको कंटिन्यू बेस पे इस्तेमाल करें यानी कि अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल नहीं करें, कंटिन्यू बेस पे इसका सेवन किया जा रहा है तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। यानी कि सिरप्स के अगर आप ओवरडोज लेते हैं तो इसके कुछ साइड इफेक्ट है, यानी कि साइड इफेक्ट में आपको हो सकता है आपको पेट का खराब होना या फिर आपको ज़्यादा स्लीपिंग आना यानी कि नींद आना, तो ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो सॉल्विंग कफ सिरप्स का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की देखरेख में इस्तेमाल करें। डॉक्टर जितने दिन बोले उतने दिन ये सिरप्स का इस्तेमाल करें, अपने मन से ये सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। सॉल्विंग कफ सिरप्स किस प्रकार काम करता है, यानी कि हाउ टू वर्क्स सॉल्विंग कफ सिरप्स। सॉल्विंग कफ सिरप्स के अंदर दो दवाई रहती है, यानी कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड्स और क्लोरमफेनामिड मिलेट्स, जो कि सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ से आपको राहत देता है। क्लोरमफेनामिड मिलेट एक एंटी एलर्जिक दवाई है जो केमिकल मैसेंजर जैसे कि हिस्टामिन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड्स एक खांसी दबाने वाला तत्व है जो ब्रेन में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। सॉल्विंग कफ सिरप्स को यूज करने के पहले अपने जनरल फिजिशियन या फैमिली डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें, बाद में इस कफ सिरप्स का इस्तेमाल करें। अपने मन से सॉल्विंग कफ सिरप्स का इस्तेमाल कभी भी नहीं करें। तो सॉल्विंग कफ सिरप्स के बारे में कुछ भी डाउट हो हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दिए वहां पर बताइए। सॉल्विंग कफ सिरप्स का वीडियो आपको थोड़ा सा यूजफुल हेल्पफुल लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोस। ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस और नॉलेज लेता है। कोई भी कफ सिरप्स का इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।